मेरा भाई हमेशा अपनी कार्स के साथ खेलता रहता है, चाहे जब वो पढ़ाई कर रहा हो या फिर सो रहा हो। और जब मैं उससे कुछ मांगता हूँ भाई अपनी इलेक्ट्रिक इरेजर देना, तो वो अपनी कार्स से ही भेज देता है। और उसके पास 10 से भी ज्यादा कार्स है, लेकिन मुझे वो एक भी कार्स को छूने भी नहीं देता। इसीलिए जब मैं उसे बोलता हूँ भाई ये दोनों गन ले और मुझे इसमें से कोई भी एक कार दे दे, तभी वो मुझे एक भी कार नहीं देता है। लेकिन मुझे तो एक कार चाहिए कैसे भी, तो इसीलिए मैं एक गिफ्ट लाता हूँ और भाई को बोलता हूँ भाई इस गिफ्ट में सबसे यूनिक कार है। सच्ची में भैया? हाँ भाई, लेकिन पहले तुम अपनी कार दोगे तब मैं ये गिफ्ट दूंगा। फिर मेरा भाई मुझे ये स्टंट कार दे देता है, तो मैं उसे ये गिफ्ट दे देता हूँ। और जब वो खोलता है तो इसमें से निकलता है मिलिट्री टैंक कार, जिसमें इसको डालने के बाद फायर भी कर सकते हैं। तो अगर आपको भी ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करो।